दोस्तों, हमारे मित्र भगवान सिंह सोढ़ा की गाड़ी में आया एक खर्चा, जिस वजह से हमने मैकेनिक को दिखाया। मैकेनिक ने बताया कि इसके लिंक रोड और शॉकर में वीकनेस है। तो शॉकर तो हम ले आए थे ओरिजिनल जेन्युइन, पर लिंक रोड नहीं मिली। लिंक रोड नहीं मिलने के कारण हमने ऑटो कोई कंपनी से उसको अरेंज किया। देखिए, ये लिंक रोड है, काफ़ी अच्छी है, अच्छी क्वालिटी है। देखते रहिए आगे। मेरे लिए छोड़ के आ गए। ये सीट वहाँ ऊपर था, इसमें डाला और घाटे जाम थी ना नट खोलने के लिए। तो इसकी लिंक रोड सही है कि नहीं, एक बार आप चेक कीजिए। खराब है। इनकी साइड में जो बोल्स आती हैं वो बिल्कुल कट गई। ये गैस भरा हुआ है इसलिए। दोस्तों, ये जो शॉकर हैं ये मोनरो कंपनी के हैं। मारुति जेन्युइन पार्ट्स में मोनरो ही वेंडर है, तो उसके शॉकर हैं। मैंने दिखाने की कोशिश की पर इसमें साफ आया नहीं। पर ये शॉकर मोनरो के हैं। कई गाड़ी में गैरेज भी आते हैं, अच्छे शॉकर हैं। चूँकि अपन नए शॉकर डाल रहे थे, पर जो पुराने शॉकर थे उसके अंदर जो स्प्रिंग थी वो कंप्रेस हो गई थी। इस वजह से गाड़ी थोड़ा नीचे बैठ गई थी। इसलिए इन स्प्रिंग को लेथ मशीन पे जाके वापस से लिफ्ट अप करवाया, ताकि गाड़ी में नए शॉकर लगने के ऊपर वो गाड़ी नीचे ना बैठे। तो ये स्प्रिंग अपन ने लिफ्ट अप करवा ली थी। उसके बाद सर थे ये इसको फिट कर रहे थे। इनका काम हमें काफ़ी अच्छा लगा, देखते रहिए। अब गाड़ी में वापस से फिटिंग कर रहे थे। गाड़ी में कुल खर्चा 2500 रुपये का आया, लेबर चार्ज के सहित।